मुंबई में भारी बारिश ने आम जनजीवन को अस्त व्यस्त कर दिया है। भारी बारिश ने मुंबई समेत आसपास के इलाकों को जलमग्न कर दिया है। मुंबई के कई हिस्सों में सड़कों पर पानी भर गया है, जिससे यातायात बुरी तरह प्रभावित हुआ है। सड़कों पर लंबा जाम लगा हुआ है। इससे लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।